भाई साहब हमारे गुजरात से आए हैं, रामदेवरा हमारा यूट्यूब चैनल देख के एयर गन खरीदने के लिए। इन्होंने कैनन कंपनी का मोड 35 नंबर का एयर राइफल खरीदा है। भैया से आपको मिलवाते हैं। क्या नाम है भैया आपका? अभिषेक। अभिषेक जी, कहाँ से हो आप? गुजरात से। गुजरात में कहाँ से? महसाणा। महसाणा से हो। तो कब से आप हमारा यूट्यूब देख रहे हो? बहुत सालों से देख रहा हूँ। जो सब आता है वो हमारा वीडियो आता है ना, जी जी, इसमें मैं देखता हूँ और काम कैसा- बहुत अच्छा लगा। हाँ, कैसा एयर गन कैसा लगा आपको? अच्छा है। और प्राइस कैसा लगा? अच्छा है। आपने और भी कहीं देखा होगा एयर गन, कैसा प्राइस लगा हमारा? प्राइस में ऐसा होता है कि यहाँ पे कम रहते हैं और वहाँ पे रेट ज्यादा बताते हैं। तो आप हमारे यूजर्स को क्या कहना चाहते हो? मैं ऐसा बताना चाहता हूँ कि रामदेवरा आओ तो इसे जरूर मिलो और आके खरीदो। ओके भैया, इन्होंने ये लिया है। इसका प्रेशर चेक करवाना। ये यहाँ पे 1.77 का पैलेट डलता है।